See, like, you must have noticed, man. Last 3 days, including today only, the sun god has came out, in fact. It was all along, you know, because it was raining. There was no way you can carry out proper maintenance because whatever you do gets washed away. Not to talk of only WBM or GSB porthole filling, you cannot do any bituminous work during rain. We had to postpone this underpass work also because of rain, because we cannot do the pavement work, bituminous pavement work during rain. So, Honorable CM has, because package B and C has already been awarded, Honorable CM decided to have a look into that road because work is going to start very soon, and for long we have not visited this from his side. That's why we have visited. सर मेरा सवाल इसलिए उठा है, आपको पूछना जरूरत पड़ेगा क्योंकि रोड मेंटेनेंस रिपेयरिंग को आप खुद मॉनिटर कर रहे थे जिस दिन से आप चीफ इंजीनियर बना, तो सीएम साहब को उसके लिए हम लोगों को पूछने का जरूरत ही नहीं पड़ना चाहिए था। देखिए, लेकिन लोग परेशान है सर, हैरान है आपका सड़क से। देखिए, लास्ट टाइम ऑनरेबल एमएलए के साथ आप आए थे, आई नो इट, बनेरुआ तो हम लोग चले थे। हमने उस समय में एश्योर किया था कि पोर्टहोल्स रिपेयर वगैरह जो रोड सरफेस को हम ठीक करेंगे, जहाँ तहाँ रिपेयर कर लेंगे। तब से लेके आई थिंक लास्ट ऑफ अगस्त तक यू सॉ रेन रेन रेन, देर वॉज नो वे रियली, वॉट एवर वी डू गेट्स वॉश अवे अगेन। एंड आप समझना चाहिए पैकेज बी एंड पैकेज सी स्पेशली, ये बहुत साल पहले जो बनाया था वही है रोड लेवल। आप इन द लास्ट 25-30 ईयर्स लॉट ऑफ सेटलमेंट हैज कम अप ऑन बोर्ड अ रोड साइड, नाउ रोड हैज बिकम अ ड्रेन। दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू करेक्ट दिस बाई कंस्ट्रक्टिंग फोर लेन, और अवर रोड लेवल विल बी रेज्ड एंड प्रॉपर ड्रेन्स विल बी गिवन सो दैट सच काइंड ऑफ डैमेज डू नॉट ऑकर इन फ्यूचर। सर अपार्ट फ्रॉम मेंटेनेंस, टेक्निकल क्वेश्चंस आर बीइंग रेज्ड हियर बाय स्पेशली योर अंडरपास एंड सम पोर्शन ऑफ योर हाईवे एनएच 415, are you going to ensure that those technicality questions will be corrected, and especially that portion near B sector is yet to be restored? Why it's taking so long, and why those things are not corrected? See, your question is good question. See, whatever correction, whatever restoration after damage during the rain has to be done by a contractor. But we also make it sure that contractor does it properly on a proper kind of time when drawings and designs are re-approved, the ground situation is reassessed. Hurriedly, we don't want the contractor to carry out the work during rains because we cannot control the quality and the strength of the concrete, whatever we do. Same case with this underpass also. We have this box underpass portion, we have open portion on both the sides, Nalangan side and Itangana side. We have the service lane on both sides. See, on the back of this, on the top is a service line on both the sides. This construction was done during the peak rainy season. Lot of water has percolated into this back of the wall. Some people had raised about leakage and this and all. You can see the holes, plastic pipes we have put in this wall. We want to drain down the water lock behind this wall and seal from the top by completing the pavement work and drain, so that no further percolation takes place. And when the water level comes down and water pressure is reduced on the back of the wall, we will seal these holes also during winter. Structurally, there's not to be worried at all. There's no effect to our structures. Yes, properly designed and it's being constructed. सर पीपल नहीं है, अरुण भूमि था जो इसको कवरेज किया था। आपने बोला कि ये रेनी सीजन में शुरू हुआ था, फेब्रुअरी 27 को शुरू हुआ था। फेब्रुअरी मतलब जो रेनी सीजन नहीं होता, ठंडा दिन का ही समय है। सर आप हमेशा ये सीजनल का बात करते हैं, रेनी सीजन तो सर मैं बताऊं, तो हमारा चैनल जो हिंदी चैनल है, तो हम चाहते हैं कि आप जनता को हिंदी में ही बताएं। ओके, तो ये है कि मेघालय शिलोंग भी एक रेनी स्टेट है जहाँ पर जो है बहुत सारा रेनी होता है। आप हमेशा अरुणाचल का ही बात करते हैं, मेघालय इतना खूबसूरत रोड बनाया तो अब हमारा अरुणाचल में क्यों नहीं हो सकता? देखिए, मैं स्पेसिफिकली अंडरपास का बोल रहा था। अंडरपास में हमने जो आप जो होल्स वाटर आउटलेट के लिए रखे हैं, वो हमने गलती से नहीं, हम जानबूझ के रखे थे। वो वी विल बी सीलिंग व्हेन द वाटर टेबल्स ऑन द अदर साइड ड्रॉस डाउन। आपने कहा ना रेनी सीजन में शुरू हुआ था, ये तो नो नो नो
the wall, third, fourth, no, fifth lift. Back filling came up in the rainy season only. I'm talking about the back filling behind the wall. You have totally blame the rainy season, sir? No. I'm not because blaming. Work is started 27 February. No. लोगों ने रिपोर्ट किया है कि ये जो है यदि कुछ हुआ है डिफॉल्ट हुआ है तो उसका टेक्निकल रेमेडीज क्या है और यदि हुआ है तो आप क्या करने जा रहे हैं और यदि नहीं हुआ है तो बहुत अच्छी बात है सर, काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट बन रहा है। देखिए ऐसा है, अंडरपास फॉर द फर्स्ट टाइम अरुणाचल प्रदेश में कहीं में अंडरपास अभी तक बना नहीं, एटलीस्ट हमारे अंदर में तो ये फर्स्ट टाइम है। हम इसको 7-8 महीना हो चुका है जब से स्टार्ट किए हैं, इसको हम चाहते हैं कि जल्दी कंप्लीट करके पब्लिक का यूटिलिटी में लाया जाए एंड होपफुली इसी महीना में हम कंप्लीट करने का पूरी कोशिश कर रहे हैं। जैसे मैंने क्वेश्चन किया था चीफ मिनिस्टर साहब को भी, जो ओलोंगी का जो पोर्शन है सर वो इतना साल से सर अनअटेंडेड बैठा हुआ है और सो फॉर माई सोर्स इज कंसर्न आप लोगों ने अभी तक कंप्लीशन रिपोर्ट भी नहीं दी है तो आप तक क्यों मेंटेनेंस नहीं चल रहा है, वो एयरपोर्ट का लाइन होने जा रहा है वहाँ पे। मैं आंसर करता हूं, आपने ठीक कहा, आपने ऑनरेबल सीएम से भी ये क्वेश्चन पूछा था, मैं उसका कंटिन्यूटी में मैं आप लोगों को थोड़ा क्लैरिफाई करता हूं। ईटानगर चंद्रनगर से लेके जो पुराना रोड हम लोग बनाए थे वो 19 किलोमीटर, इसका हम इस बिफोर मार्च तक हम कोशिश करेंगे उसको पूरा ब्लैक टॉप फुल लेन को करेंगे हम रिकार्पेटिंग, जिसके लिए मैंने सेंक्शन डीपीआर डाल के सेंक्शन ऑलरेडी मिल चुका है। एंड फॉर योर इंफॉर्मेशन दिल्ली से एक ह्यूज कंसल्टेंट वेटिंग थर्ड पार्टी कंसल्टेंट आज पहुंच चुके हैं, ये कल या परसों माना ईटानगर होलोंगी सेक्टर जो है आज ये लोग इंस्पेक्ट करेंगे और हमारा जो डैमेज वगैरह जो है कल जो है रिकमेंड करेंगे वो लोग देख के। हमारा जो है ये लोग आज जो है कलामती हॉस तरफ में हमारा कंसल्टेंट टीम जा रहा है, पूरा एमओटीएस से माना कंसल्टेंट टीम आया हुआ है। हमने ब्लैक टॉपिंग की सिर्फ मेंशन किया सर, कुछ पोर्शन में तो एग्जैक्टली ये मैं एग्जैक्टली इसीलिए ये कंसल्टेंट आज आए हुए हैं, कल साइट विजिट करेंगे ये लोग, हमको हमने डीपीआर ऑलरेडी दिल्ली में सबमिट कर चुका है उसको वेरीफाई करने के लिए ये आए हैं, सेंक्शन अभी नहीं हुआ तो ब्लैक टॉप इसलिए हमने टेंडर कॉल नहीं किया क्योंकि पहले तो जो टूटा है उसको ठीक करना है, उसका ऊपर तो हम ब्लैक टॉप कर पाएंगे। इसलिए मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूं, हमारा कंसल्टेंट आया हुआ है, हमारा एनुअल प्लान में जितना डैमेजेस ईटानगर चंद्रनगर सेक्टर का होलोंगी सेक्टर का जितना डैमेजेस पहले उसको वॉल या जो भी ठीक करे उसका बाद हमारा कार्पेटिंग का टेंडर करके कार्पेटिंग में फुल लेन का हम कार्पेटिंग करेंगे होपफुली मार्च तक हो ये हमारा। सर जब आप काला मट्टी की बात करते हैं तो काला मट्टी वाला ऑलरेडी आपने डीपीआर सारा कुछ वायाडा के लिए कंप्लीट कर दिया था, फिर बार बार कंसल्टेंसी को बुलाना ऐसा है बोल दिया। अगस्त महीना तो पूरा बारिश था जी, 3 दिन से खुला हुआ है, 3 दिन के रात को हम करते हैं, दिन को क्यों नहीं करते हैं क्योंकि ट्रैफिक जाम, वी डोंट वांट टू क्रिएट मोर प्रॉब्लम बाय कॉजिंग ट्रैफिक जाम, हमारा मशीन वहाँ काम करेगा नहीं होता है, जस्ट प्लीज गिव अस सम टाइम, रात को हमारा स्टाफ रात भर काम करते हैं तो यू शुड हैव सम एप्रिसिएशन आल्सो। अल्टरनेट जुलंग रोड की भी कंडीशन बहुत खराब है, वो हाईवे का अंदर में नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट इज लुकिंग टू इट सेपरेट। सर आम जनता जो है कैपिटल कॉम्प्लेक्स का एक आपको विनम्र से अपील कर रहा है सर कि बार बार मीडिया इंटरवेंशन, चीफ मिनिस्टर इंटरवेंशन, लोकल एमएलए का इंटरवेंशन, इवन तालुक पोतम का इंटरवेंशन नहीं चाहिए आम लोगों को, हाईवे डिपार्टमेंट थोड़ा सा प्यार करे हम लोग को, हम लोग भी यहाँ कैपिटल में रहते हैं सर। आई अश्योर यू बेस्ट of efforts and performance from my side and from my team. I wish there is no kind of such a loophole occasion is left for intervention. We will do sincerely, we'll do hard work, don't worry, we are there to see all the problems. Thank you.